ये है जंगल का गुंडा हनी बैजर, जो नाश्ते में बिच्छू खाता है और किंग कोबरा का जहर का नशा करता है। फिर 24 घंटे के लिए नशे में धुत पड़ा रहता है और कुछ देर बाद उठकर फिर नशा करता है। बिना डरे मधुमक्खी के छत्ते में शहद निकालकर खा जाता है और पार्ट टाइम में चीते और मगरमच्छ के बच्चों की किडनैपिंग भी चलती है। और इतना ही नहीं, शाम होते ही लकड़बग्गा के ग्रुप में अकेला ही कूद पड़ता है। दिमाग इतना तेज है कि आप इसे किसी भी पिंजरे में बंद कर दो, पर बाहर निकलने का कोई ना कोई रास्ता जरूर ढूंढ लेगा। इसे दुनिया का सबसे निडर जानवर का खिताब भी मिला हुआ है। शेर भी इससे पंगा लेने से पहले 100 बार सोचता है, क्योंकि शेर भले ही जीत जाए लेकिन वो अपना कीमती पार्ट खो सकता है, क्योंकि हनी बैजर हमेशा किसी भी जानवर के मेन पार्ट पर ही अटैक करता है। अब आप हनी बैजर के लिए 2 शब्द कमेंट में जरूर लिखना और मुझे फॉलो कर लेना।